नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संकी शैलेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। ओके, मैं आया हूं रामोजी फिल्म सिटी के अंदर। यहां पर बहुत बड़ा विंग्स है रामोजी फिल्म सिटी के अंदर, जहां पर बहुत सारे बर्ड्स हैं। आज हम उन्हीं को देखने के लिए आए हैं। तो चलिए फिर आज के दिन की हम शुरुआत करते हैं और विंग्स के अंदर जाते हैं और देखते हैं विंग्स के अंदर कौन कौन से बर्ड्स हैं।